বাংলার এখনো পর্যন্ত মুক্তি পায়নি দ্য বেঙ্গল ফাইলস এবং যাকে ঘিরে একটা বাংলার সরকারের বিরুদ্ধে একটা বিতর্ক তৈরি হয়েছে কিন্তু সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আজকে আলিপুর সেন্ট্রাল লাইব্রেরিতে এই বেঙ্গল ফাইলস দেখানোর সুযোগ করে দেওয়া হয়েছে জানা গেছে ক্ষেত্রে বেঙ্গল ফাইলসের প্রিমিয়াম শো লাইব্রেরি অটোটোডিয়ামে দেখানোর আয়োজন করেছে খোলা হাওয়া সংস্থা আজকে বিকেল নাগাদি কিন্তু তার আগে গোটা ন্যাশনাল লাইব্রেরি যেন যুদ্ধক্ষেত্রে পরিণত হয়েছে দুই কোম্পানি কেন্দ্রীয় বাহিনী মোতায়েন করা হয়েছে এক কোম্পানি সিআরপিএফ এবং সিআইএস এই মুহূর্তে গোটা ন্যাশনাল লাইব্রেরি চত্বর কেন্দ্রীয় বাহিনী কেন্দ্রীয় বাহিনী দিয়ে ঘিরে রাখা হয়েছে যাতে করে কোনো রকমের অপ্রীতিকর ঘটনা যেন না ঘটে কলকাতায় এই ছবি লঞ্চের সময় যে ঘটনাটি ঘটেছিল কিংবা সারা বিশ্ব দেখেছিল তার পুনরাবৃত্তি করতে যেন না হয় সেই কারণে কেন্দ্রীয় বাহিনী দিয়ে ন্যাশনাল লাইব্রেরি ঘিরে রাখা হয়েছে এই বিষয়কে কেন্দ্র করে শুরুতেই শোনাবো যে পরিচালক বিবেক অগ্নিহোত্রী কি জানিয়েছেন কি बहुत आपको ईमानदारी से बता रहा हूँ ये फिल्म हमने भारत के यंग लोगों की बनाई क्योंकि तो बॉलीवुड की फिल्मों ने एक ऐसा हाफी तो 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 लग जाएगा सर अभी हम लोग तो ये मूवी देखे यहाँ पर देखा गया की पहले आज का और वो वो एक्शन क्या कहेंगे कि इसी की वजह से गवर्नमेंट ने इसे यहाँ पे अभूषित व्यक्त किया है देखिए तो हमने अपनी फिल्म दिखाया है कि यहाँ पे दो कॉन्स्टिट्यूशन चलते हैं पहले भी दो कॉन्स्टिट्यूशन चलते थे आजादी के पहले एक हिंदुओं का एक गवर्नमेंट का यहाँ भी हमने दिखाया दो कॉन्स्टिट्यूशन चलते हैं को बैन करके गवर्नमेंट ने यह प्रूव कर दिया है कि यहाँ पे दो कॉन्स्टिट्यूशन चलते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को कोई नहीं मान रहा है यहाँ का अपना एक अनऑफिशियल कॉन्स्टिट्यूशन है जिसको माना जा रहा है ये गवर्नमेंट ने खुद प्रूव कर दिया है लेकिन आज जो छह सौ लोग आते हैं कैम्प है थिएटर में आपके यहाँ देख रहे हैं दो हजार लोग बैठे हुए थे उन्होंने भी ये प्रूव कर दिया है कि अब इस तरह की को रिक्लेटरशिपे আপনারা শুনলেন যদিও এখনো পর্যন্ত তার নিষিদ্ধ ঘোষণা না হলেও সেখানে সেই অর্থে কিন্তু বাংলায় তা মুক্তি পায়নি আর ন্যাশনাল লাইব্রেরির উদ্যোক্তারা তারা বলেছে যে এই ছবি বাংলায় দেখানো হোক যাতে কোন রকমের অসুবিধে না হয় মানুষ এক্ষেত্রে উদ্বিগ্ন হয়ে আছে যে সকল মানুষ আছে তারা যেন প্রচুর পরিমাণে মানুষের সাড়া পেতে পারেন সেই নিয়ে উদ্যোক্তাদের পক্ষ থেকেও এই আশা ব্যক্ত করা হয়েছে যাই হোক পরবর্তীতে শোনাবো এবার এই গোটা ছবির পরিপ্রেক্ষিতে অভিনেত্রীর কি বক্তব্য রয়েছে सिनेमा इज अ वर्क ऑफ आर्ट सिनेमा में अलग अलग क्रिएटिव आर्ट्स एक साथ आके एक सिनेमा कर सिनेमा के मेरिट्स और डीमेरिट्स की बात हम आज तक कर ही नहीं पाए क्योंकि हमें सिर्फ यही पूछा गया कि आपकी फिल्म ये है क्या आपकी फिल्म वो है क्या और जिस तरह से आज भी ये शूटिंग हो रही है मुझे बहुत दुख हो रहा है इस बात का एक सिनेमा है सिनेमा को सिनेमा की तरह देखना चाहिए उसी की तरह ग्रहण करना चाहिए सिनेमा से बहुत ज्यादा क्रांति आ सकती है सिनेमा से एक तर... बहुत अलग लेवल का एक्सपोजर मिल सकता है सोसाइटी को एक आईना दिखाने का काम हमेशा सिनेमा करता आ रहा है तो उसमें इतना सब लोगों को तो क्यों आश्चर्य हो रहा है और क्यों इस तरह के सवाल हमसे पूछे जा रहे हैं बात का है। तो मुझे आश्चर्य है बहुत अच्छी फीलिंग हो रही है ऊपर मैं काश आप लोग या आज ये फिल्म देख पाते लेकिन आप सब लोग यूर ऑन जॉब यू और वर्पिंग आई अंडरस्टैंड दैट बट आई एम होपिंग एंड प्रेयरिंग दैट वेरी सून आप सब लोग ये फिल्म देख पाएंगे मैं एक बात ये कहना चाहता हूँ मैं एक बात कहना चाहता हूँ तो ये कहना चाहता हूँ कि एक फिल्म ने वो करके दिखाया जो तमाम पॉलिटिकल पार्टी नहीं कर पाई आज डायरेक्ट एक्शन दे भारत का बच्चा बच्चा उसके बारे में जान गया है गोपाल मुखर्जी के बारे में बच्चा बच्चा जानता है राजेंद्र लाल रॉय चौधरी के बारे में बच्चा बच्चा जानता है बंगाल फिर क्या बीता है बंगाल का कितना सेक्रीफाइस है इसके बारे में आज पूरे भारत के लोग जान गए हैं इस आवाज को जितना यहाँ की सरकार दबाने की कोशिश करेगी उतनी बुलंदी से ये आवाज उठेगी और मैं बंगाल के सारे लोगों से अपील करता हूँ बंगालियों से अपील करता हूँ कि ये आपकी फिल्म है अब आप एक ऐसा मूवमेंट शुरू करिए कि अब ये जो सरकार द्वारा गुंडागर्दी है कि आज ये फिल्म नहीं रिलीज होने देंगे वो नहीं रिलीज होने देंगे इसको बंद करने की जिम्मेदारी अब आपके हाथ में है हमने फिल्म बना दी है पर बंगाल में दिखाई जाए इस बात की जिम्मेदारी आपकी है और जो छह सौ लोग अंदर बैठकर फिल्म देख रहे हैं सीढ़ियों पे के Gen अंदर ये एक बहुत बड़ी क्रांति है यहाँ से एक नया रेवोल्यूशन शुरू होता है एक नई बिगनिंग शुरू होती है একদিকে পরিচালক অন্যদিকে অভিনেত্রীর বক্তব্য আপনারা শুনলেন এবং যে জায়গায় দাঁড়িয়ে রীতিমতো সরকার সেক্ষেত্রে বাধা দান করছে জানতে করে এই দ্য বেঙ্গল ফাইলস যেন কোনোভাবে মুক্তি না পেতে পারে আর যার কারণে তীব্র ক্ষোভ এদিন তারা প্রকাশ করেছেন কেন সেক্ষেত্রে বাধা দেওয়া হচ্ছে জনগণ জনগণের সেক্ষেত্রে যেন সক্রিয়তা দেখায় আগামী দিনে এইভাবে যেন কোনো ছবিকে বাধা না দেওয়া হয় মুক্তি পাওয়ার জন্য সেই নিয়েও তিনি আবেদন জানিয়েছেন যাই হোক আহ এই কার্যতকে যে ন্যাশনাল লাইব্রেরিতে সম্প্রচার করা হয়েছে দেখানো হয়েছে বেঙ্গল ফাইলসের প্রিমিয়ার শো সেক্ষেত্রে কিন্তু পাঁচ হাজার মানুষ সেখানে উপস্থিত ছিলেন এবং দর্শকদেরও রীতিমতো একটা আহ এদিন লক্ষ্য করা গেছে নেমেছে ছোট্ট একটি বিজ্ঞাপন বিরতির সঙ্গে থাকুন